बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। खान मॉडल ट्रैक्टर यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। दोस्तों, आज आपके लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त और मुनासिब कीमत में ट्रैक्टर लेके आए हैं। MF 385 2014 मॉडल ट्रैक्टर फॉर सेल है और माशाल्लाह ज़बरदस्त कंडीशन है, अच्छी कंडीशन में है प्राइस के मुताबिक। तो इसका मुकम्मल आपको रिव्यू करवाते हैं, सारी चीज़ों का आपको कंडीशन वगैरह मुकम्मल रिव्यू करवाएंगे और मुकम्मल इन्फॉर्मेशन इसके बारे में आपको वीडियो के अंदर ही मिल जाएगी। तो सबसे पहले आप इसका ये चेसी वगैरह चेक कर सकते हैं। 2014 मॉडल है। टायरों की कंडीशन देख सकते हैं, पैंथर कंपनी के टायर हैं और माशाल्लाह अच्छी कंडीशन है, ज़बरदस्त कंडीशन में है। रिम वगैरह आप देख सकते हैं, बिल्कुल साफ़ कंडीशन में, किसी जगह से फटे हुए नहीं। तो इनको पेंट वगैरह होने से आपको पता जी रिम का उससे प्राइस पे कोई असर नहीं होता, लेकिन अगर टूपें वगैरह या चेसी का कलर या शो का कलर हो तो उससे काफ़ी फ़र्क पड़ता है। लेकिन ये इसके जो टूपें हैं जी, बैक साइड से इधर हल्की हल्की फुहार लगी हुई है। बाकी ये इसकी मुकम्मल आप कंडीशन देख सकते हैं। फ्रंट वाले टायरों की कंडीशन भी आपको दिखाते हैं। बैक साइड वाले टायरों की कंडीशन बड़ी ज़बरदस्त है। फ्रंट वाले टायरों की कंडीशन आपके सामने है, यानी कि अभी काम के लिहाज से ठीक है, ज़बरदस्त हैं। तो इनमें जो एक छोटा सा नुक्स है वो आपको दिखा देते हैं, ये आप चेक कर सकते हैं जी। ये फ्रंट वाले टायरों में एक मसला है छोटा सा, ये आपको वाज़े दिखा दिया है। बाकी कंडीशन आप ट्रैक्टर का ओवरऑल रिव्यू कर सकते हैं, एक ओवरलुक ज़बरदस्त है। 2014 मॉडल है, 15 में सियालकोट का इसको नंबर लगा हुआ है। ये आप इसका ऊपर देख सकते हैं जी, एयर सिलेंडर वगैरह, ये इसको बड़ा एयर सिलेंडर लगाया गया है। जब आप का अगर इनसे रेट वगैरह तय हो जाता है तो आपको जो इसका जेन्युइन एयर सिलेंडर जो ऊपर इसके लगा हुआ है ये इसके साथ मिलेगा। ये जो बड़ा वाला ये उतार लिया जाएगा। बाकी इसके साथ ये छत देख सकते हैं, अच्छी है, ज़बरदस्त लगी हुई है। हुक्का भी आपको दिखाते हैं, वो भी अच्छी ज़बरदस्त लगी हुई है। तो इन दोनों चीज़ों में से आपको एक चीज़ मिलेगी, चाहे आप छत ले लें या हुक ले लें। बाकी इसकी ये अच्छी सीट वगैरह की कंडीशन ये देख सकते हैं, बैक साइड से कंडीशन आपको दिखाई है। ट्रैक्टर का आपको ये रिम वगैरह भी देख लें, बिल्कुल अच्छी साफ़ कंडीशन में, किसी जगह से फटे हुए नहीं है। ये शो के ऊपर वाली साइड से कंडीशन देख सकते हैं। टायरों की कंडीशन आप देख लें, पैंथर कंपनी के टायर हैं और माशाल्लाह अच्छी कंडीशन है, ज़बरदस्त है। तो बाकी ये कलर वगैरह आपने चेक कर लिया, शो वगैरह की कंडीशन। अभी ट्रैक्टर वॉश नहीं हुआ जी, बिल्कुल जैसे काम वगैरह इन्होंने किया है तो इसी तरह ही खड़ा हुआ। तो इसके अगर इंजन वाइज ट्रैक्टर की बात करें तो बिल्कुल ज़बरदस्त कंडीशन में है। क्रंक इसके आपको स्टैंडर्ड पे मिलेगी। बाकी कंडीशन आपने देख ली है। सामान वगैरह जो है उसके बारे में आपको बताया है कि जो इसकी सामान में इसको छत और हुक लगी हुई है, दोनों में से एक चीज़ आपको मिल जाएगी और नंबर वगैरह लगा हुआ है। इंजन वाइज आपको बताया है। गेयर हिस्से का ट्रैक्टर ज़बरदस्त है, बिल्कुल ओके कंडीशन में है। तो इसकी जो प्राइस डिमांड है जी वो है 10,50,000 रुपया। जो कोई दोस्त रब्ता करना चाहे, मोबाइल नंबर नीचे डिस्क्रिप्शन में लिखा हुआ मिल जाएगा, उस पर आप रब्ता कर सकते हैं, मज़ीद इन्फॉर्मेशन भी ले सकते हैं और मौका पे अगर देखना चाहें तो मुकम्मल एड्रेस भी ले लें। ये सियालकोट डस्का के एरिया में है ट्रैक्टर। तो मोबाइल नंबर पर रब्ता कर लें और मौका पे आकर ट्रैक्टर को चेक करें, प्राइस वगैरह जो है तय कर लें। कंडीशन आपको मुकम्मल दिखा दी है, मुकम्मल इसकी इन्फॉर्मेशन भी दे दी है और प्राइस के मुताबिक ट्रैक्टर की कंडीशन बिल्कुल मुनासिब, दोनों चीज़ें बिल्कुल ज़बरदस्त हैं। तो आएँ और ट्रैक्टर को चेक करें। स्टार्टिंग में भी बिल्कुल ज़बरदस्त सेल्फ स्टार्ट है जी। तो जो कोई दोस्त लेना चाहे रब्ता कर लें, डिस्क्रिप्शन में लिखा हुआ नंबर मिल जाएगा। तो इसके अलावा अगर आपको ट्रैक्टर सेल करना चाहें या ख़रीदना चाहें तो उसके लिए भी डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। आपका ट्रैक्टर जो है बिल्कुल मुनासिब प्राइस में सेल किया जाएगा। अगर आप ख़रीदना चाहते हैं तो आपको एक मुनासिब प्राइस के साथ बाएतमाद के साथ आपको ट्रैक्टर ख़रीद के दिया जाएगा। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली जो नेक्स्ट वीडियोज़ हैं वो भी अब तक पहुंचते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।